स्टूडेंट नए हैं तो वो स्टूडेंट इस ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे जो लेक्चर हो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा ठीक है तो सबको गुड आफ्टरनून मेरी तरफ से और टिकर मराठी एसएससी एग्जाम्स के चैनल के तरफ से आपको वेरी वेरी गुड आफ्टरनून ये जो लेक्चर चालू हुआ है आपके फ्रेंड्स तक शेयर कीजिए फटाफट शेयर कीजिए ताकि हम आगे बढ़े चलो एसएससी जीडी 2023 24 के लिए बहुत महत्वपूर्ण लेक्चर है सबको गुड आफ्टरनून लेक्चर शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट जुड़ पाए और उनको बेनिफिट हो जाए ठीक है चलो एस एस के लिए हिंदी व्याकरण का पहला क्वेश्चन हमारा जिसमें शक्ति न हो क्या जिसमें शक्ति न हो वाक्यांश के लिए इनमें से उपयुक्त शब्द कौन सा आहे जिसमें शक्ती न हो उसे क्या कहते है अशक्य अशोक अशक्त शक्त जिसमे शक्ती ना हो ये क्या है हमारा मराठी व्याकरण मध्ये जर बघायला गेला तर शब्द बद्दल एक शब्द ज्याच्याकडे शक्ती नाहीये त्याला काय म्हणतात ज्याच्याकडे शक्ती नाही त्याला काय म्हणतात एकच शब्द आहे या सगळ्या मिळून तर त्याला काय म्हणतात जिसमें कौन सा आंसर शक्ति ना हो उसे क्या कहते हैं उसे अशक्त कहते हैं पर्याय तीन बराबर आगे का क्वेश्चन निम्न में से कौन सा शब्द कमल शब्द का पर्यायवाची शब्द है पर्यायवाची यानी कि समानार्थी शब्द हमें यहां पे ढूंढना है कमल मराठी व्याकरणामध्ये कमळ ठीक है कमल, कमल का समानार्थी शब्द कौन सा है जलद कंचन नीरद राजीव कमल का समानार्थी शब्द कौन सा रहेगा कमल का पर्यायवाची शब्द कौन सा रहेगा यहाँ पे कौन सा दिया है राजीव दिया है पर्याय कौन सा बराबर पर्याय चार बराबर आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित मुहावरे के उचित अर्थ का चयन कीजिए चेहरे पर हवाया उड़ना मतलब क्या होता है हम्म चेहरे पर हवाया उड़ना मतलब चुप रहना घबराना अचानक गिरना और उड़ान भरना चेहरे पर हवाया उड़ना मतलब हम्म चेहरे पर हवाइया उड़ना जिसको लेक्चर पसंद आता है तो लेक्चर को लाइक कीजिए और जो नए स्टूडेंट वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ठीक है चेहरे पर हवा या उड़ना मतलब क्या अचानक से घबरा जाना मतलब घबराना पर्याय दो बराबर आगे का क्वेश्चन यह घटना अद्भुत है अद्भुत यानी उपरोक्त वाक्य में प्रयुक्त अद्भुत के स्थान पर उसके समानार्थी शब्द का प्रयोग निम्न में से किस वाक्य में नहीं किया है वो हमें ढूंढना है मतलब तीन वाक्य ऐसे हैं जहां पे अद्भुत का पर्यायवाची शब्द लिखा है और एक वाक्य इनमें से अलग हो होगा वही हमें ढूंढना है वही हमारा इस क्वेश्चन का सही पर्याय होगा यह घटना विलक्षण है अद्भुत के पर्यायवाची तीन रहेंगे एक नहीं होगा ठीक है यह घटना अपूर्व है यह घटना आश्चर्यजनक है यह घटना भयानक है कौन सा शब्द अद्भुत का पर्यायवाची नहीं है तीन कौन से मिले हैं पर्यायवाची हमें हु? तीन कौन से पर्यायवाची मिले हैं हमें अद्भुत यानी कि विलक्षण अद्भुत यानी कि अपूर्व और अपूर्व मतलब आश्चर्यजनक एक कौन सा है भयानक मतलब घबरा जाने वाला तो ये अलग है तो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा ऑप्शन फोर यह घटना भयानक है भयानक ये अद्भुत का पर्यायवाची शब्द नहीं है ठीक है लेक्चर आवडत असेल से सेशनला लाईक करून घ्यायचंय तसं सोडायचं नाही लेक्चर ठीक है पुढचा प्रश्न बघण्याच्या आधी एस एस सी भरतीसाठी आपला नवीन चॅनल आहे त्या चॅनलवर तुम्ही आता आहात चॅनलचं नाव आहे टिक्कर मराठी साठी सगळ्या विषयांचे लेक्चर आपले चालू आहेत याच चॅनल वर जे की अत्यंत महत्वाचे लेक्चर्स होत आहेत ठीक आहे सबस्क्राईब करायचे तुमच्या मित्रमैत्रिणींपर्यंत याची लिंक शेअर करायची आहे पुढचा प्रश्न नीचे दिए गए वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए जी आहे आपकी अभ्यास पुस्तिका का अवलोकन करके देख लिया है अध्यापक ने आपकी अभ्यास पुस्तिका का अवलोकन करके देख लिया है इसमें अशुद्ध शब्द कौन सा रहेगा अर्थपूर्ण वाक्य बनने शब्द मध्य आला है कि वा अर्थपूर्ण वाक्य को शब्द मु बनत नहीं क्या तेता शब्द पाजे हम्म लिया है <coughs> अभ्यास पुस्तिका का अध्यापक ने आपकी अवलोकन करके देख कौन सा आंसर सही रहेगा अशुद्ध भाग कौन सा है करके देख लिया है ठीक है अध्यापक ने आपकी अभ्यास पुस्तिका का अवलोकन करके देख लिया है यहाँ पे कौन सा अशुद्ध भाग है अवलोकन करके देख क्या आएगा यहाँ पे अवलोकन किया है क्या आएगा अवलोकन किया है अध्यापक ने आपकी अभ्यास पुस्तिका का अवलोकन किया है ये शुद्ध भाग है हमारा और अशुद्ध भाग क्या है अवलोकन करके देख है तो ऑप्शन कौन सा बराबर है हमारा पर्याय चार बराबर है ठीक है आगे का क्वेश्चन मुझे आप पुराने पते पर पत्र दीजिएगा इस वाक्य में दीजिएगा के स्थान पर उपयुक्त शब्द क्या होगा आता वाक्य वाचले अर्थपूर्ण वाटत नाहीये आपल्याला मुझे आप पुराने पते पर, पर पत्र परत दीजिएगाच्या जाग्यावर अर्थपूर्ण वाक्य होण्यासाठी कोणता शब्द येईल आई गा भेजिएगा सोचिएगा आता पत्र आपण काय करतो देतो पत्र येतो हा पत्र लिहिजीय म्हणजे देतोच आणि पत्र भेजीय म्हणजे पाठवतो पत्र काय करतो आपण जरा मराठी मधून लॉजिक लावलं तर हम्म पत्र काय करतो आपण पाठवतो पत्र मग काय येईल दिजीएगाच्या जागेवर काय येईल भेजिएगा म्हणजे पाठवा मुझे आप पुराने पते पर पत्र भेजिएगा ठीक है ऑप्शन कौन सा बराबर आएगा हमारा पर्याय तीन बराबर आगे का क्वेश्चन एस एस के लिए ये जो सब क्वेश्चन है बहुत महत्वपूर्ण है क्यों बताती हूँ मैं ऐसे बिकॉज ये मैंने पीवाई क्यू लिए है इसी साल के जो हर किसी के पास नहीं होता ठीक है निम्नलिखित वाक्य में से अशुद्धि पहचानिए अशुद्धि पहचानना हमें आपकी घड़ी में के बजे है वाक्य वासले वासले कहता अपने आपके घड़ी में के बजे है आपकी बजे घड़ी के ठीक है कौन सा आंसर सही होगा आपके घड़ी में के बजे आएगा क्या नहीं क्या आएगा आपके घड़ी में कितने बजे है ठीक है तो यहाँ पे अशुद्ध भाग कौन सा है फिर से कई पर्याय चार बराबर आगे का क्वेश्चन राई का डैश डैश बनाना अभी यह मुहावरा बहुत प्रचलित है बहुत बार सुना होगा आपने छोटी सी बात की यह बात का बतंगड़ बनाते बराबर ना बात इतु सी है लेकिन बहुत बड़ा करके बताते उसे राई का डैश डैश बनाना उपरोक्त मुहावरे में रिक्त स्थान की पूर्ति उचित शब्द द्वारा कीजिए दीवार घर किला पहाड़ राई का डैश डैश बनाना मतलब क्या मतलब तो बताना ही पडेगा आपको लेकिन यहाँ पे कौन सा वर्ड आएगा वो पहले बताइए ठीक आहे राई का क्या मराठी काय आहे मराठी वाक्प्रचार आहे काय मराठी वाक्प्रचार जर सांगायचं म्हटलं आपल्याला हिंदी मराठी पण माहिती पाहिजे याचच मराठीत काय आहे तर आपण म्हणतो राईचा पर्वत करणे काय राईचा पर्वत करणे मग पर्वतल्या समानार्थी शब्द काय दिला इथे एकदम सोपे ओळखायला याचा अर्थ काय माहितीये छोटी बात को बहुत बड़ा बताना. यानी कि राई का पहाड बनाना म्हणजे राईचा पर्वत बनवणे छोट्याशा गोष्टीला खूप मोठी गोष्ट करून सांगणे ठीक आहे ऑप्शन सा बराबर है परिहाय चार बराबर जिसको लेक्चर पसंद आता है तो लेक्चर को तुरंत लाइक कीजिए ठीक है आगे का क्वेश्चन राहुल का बेटा नित उन्नति की ओर अग्रसर है ठीक है उपयुक्त वाक्य में रेखांकित शब्द का उपयुक्त विलोम शब्द निम्न में से क्या होगा ठीक है अभी पर्याय देखने के बाद हमें पता चली जाएगा कि रेखांकित मतलब के शब्द कौन सा रहेगा तो उन्नति रहेगा इसके पहले भी हमने एक बार देखा है उन्नति यानी कि क्या होता है उन्नति यानी कि विकास रहता है प्रोग्रेस प्रगति हम मराठी में बोलते हैं ठीक है थीके? उन्नति का विलोम विलोम मतलब विरुद्धार्थी शब्द हमें यहाँ पे ढूंढना है ठीक है उन्नति का विरुद्धार्थी शब्द कौन सा रहेगा उन्नति, अननति पदोन्नति अवनति कौन सा रहेगा हम्म चलो फटाफट आंसर दीजिए और लेक्चर को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना ताकि हम जल्दी से जल्दी लाइव आए ठीक है अभी रिकॉर्डिंग अपलोड कर ले कर रहे राहुल राहुल का बेटा नीत उन्नति की और अग्रसर है उन्नति उन्नति का शब्द क्या रहेगा? यानी कि विकास प्रॉफिट उसका विलोम शब्द रहेगा लॉस उसका पर्यायवाची शब्द क्या रहेगा फिर उन्नति अवनति अवनति यानी अधोगति मराठी में बोलते हैं क्या अधोगति ठीक है पर्याय कोणसा बरोबर आहे हमारा अवनती पर्याय चार बराबर पुढचा प्रश्न बघण्याच्या आधी टिक्कर मराठीच्या सगळ्या कोर्सवर आता एंड ऑफ इयर सेल चालू आहे त्याच्यामुळे चाळीस टक्के सूट सगळ्या कोर्सवर देण्यात आलेली आहे इथे बघायला गेलं तर आपण एस एस सी जी डी ची बात करतोय एस एस सी जी डी दोन हजार तेवीस चोवीस साठी आपल्याकडे एक फास्ट ट्रॅक बॅच आहे त्याची मूळ फी आहे चौदाशे नव्याण्णव पण या मूळ फीला चाळीस टक्के सूट देऊन का आहे वर्षातील आणि महिन्यातील शेवटचा महिना आहे आपला एंड ऑफ इयर सेल आहे आपला चौदाशे नव्याण्णव ची बॅच तुम्हाला आठशे नव्याण्णव ला भेटत आहे यासाठी कुपन कोड तुम्हाला युज करायचा डीई सी फोर झिरो आणि ही ऑफर फक्त आणि फक्त एकतीस डिसेंबर पुरतीच मर्यादित आहे ज्यांना बॅच घ्यायची ऑफिस नंबरवर कॉल करायचा आहे इंडिव्हिज्युअल हिंदी व्याकरण ची बॅच सुद्धा अवेलेबल आहे ठीक आहे आगे का क्वेश्चन जोश्री प्रिय बोलती है वाक्यांश के लिए एक शब्द डैश डैश है जो श्री प्रिय बोलती है उसे क्या कहते हैं प्रेयसी कोमलांगी कर्ण प्रिय अभी जो श्री प्रिय बोलती है मतलब प्रियो तुम प्रियसी वाटेल सगे एक परय बराबर है ना जैसे एक पर्याय दिला फटाफट लाइक कर मी खूप चांगला ओळखते की नाही तुम्हाला आता तिसरं वर्ष होईल तुमच्या सोबत आहे मी हो की नाही बरेच आहेत नवीन स्टुडंट ठीक आहे सा आन्सर सही रहेगा जो श्री प्रिय बोलती आहे कहती है बोलणे मतलब वद, वदने बरोबर ना वदवणे आपण एखाद्याकडून वदवून घेतो असं म्हणतो ना त्यामुळे लॉजिकली सुद्धा तुम्हाला बरेच सारे प्रश्न सुटू शकतात प्रिय वदा प्रियम वदा यानी कि जो श्री प्रिय बोलती है उसे प्रियम वदा कहते हैं, ठीक है ऑप्शन कौन सा बराबर पर्याय चार बराबर। आगे का क्वेश्चन ऊपर की ओर जाने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा जो ऊपर की ओर जाता है उसे क्या कहते हैं अस्ताचल उपही उरक्षत उध्वगामी क्या जो ऊपर की ओर ओर जाता है उसे क्या कहते हैं से सेशन आवडत असेल लाईक करा रे सेशनला तुमच्यासाठी मराठी प्लस हिंदी शिकवत आहे हिंदी व्याकरण जे कुठेही तुम्हाला सहसा उपलब्ध नाहीये हिंदी व्याकरण तुम्हाला हिंदी लँग्वेज वाले ज्यांची मातृभाषा हिंदी आहे ते शिकवताना तुम्ही त्यांना पाहत असाल पण पहिल्यांदाच मराठी मातृभाषा असताना सुद्धा हिंदी व्याकरण तुमचं परफेक्ट करणारी मी एकटी आहे शुभंगी मॅडम त्यामुळे सेशनला लाईक करायचे आणि मित्रमैत्रिणींपर्यंत सेशन शेअर करायचे ठीक आहे जो ऊपर की ओर जाता है उसे क्या कहते हैं उसे उर्ध्वगामी ऊर्ध्वगामी और अधोगामी हमने सीखा है मराठी व्याकरण में राइट ठीक है पुरोगामी प्रतिगामी वेगड़े ये नहीं ठीक है पर्याय चार योग्य पूछता प्रश्न निम्न में से कौन सा शब्द बिजली शब्द के पर्यायवाची शब्द नहीं है यानी कि तीन शब्द बिजली का समानार्थी शब्द है मतलब पर्यायवाची शब्द है और एक गलत है तो वही हमें ढूंढना है ठीक है बिजली के तीन पर्यायवाची शब्द कौन से रहेंगे थोड़ा सा टाइम दे देती हूँ आपको ढूंढिए ध्यान से चंचला दामिनी तड़ित तटिनी बिजली का कौन सा शब्द पर्यायवाची यानी कि समानार्थी नहीं है हम्म कौन सा रहेगा ये <coughs> कोणसा आंसर सही रहेगा बिजली म्हणजे वीज मराठीमध्ये बघायला गेलं तर वीज विजेला कोणता शब्द समानार्थी विजेला कोणता शब्द समानार्थी नाही ठीक है <coughs> कौन सा रहेगा ठीक है बिजली के तीन पर्यायवाची शब्द है पहला है चंचला दूसरा है दामिनी ये तो दामिनी मराठी व्याकरण में सीखा है हमने तड़ित भी बहुत जन पहचानते हो गए तड़ित को लेकिन तटिनी अलग है तटिनी यानी क्या रहता है तटिनी किसे कहते हैं तटिनी सरिता को कहते हैं और सरिता किसे कहते हैं नदी को कहते हैं तो नदी का पर्यायवाची शब्द कौन सा हुआ तटिनी हुआ जो कि बिजली का नहीं है इसलिए सही आंसर कौन सा है हमारा ऑप्शन फोर ठीक है आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा एक वाक्य संबंधवाचक सर्वनाम का उदाहरण नहीं है संबंधवाचक सर्वनाम सर्वनाम के प्रकार उसमें से एक है संबंधवाचक जो व्यक्ति आपत्ति में विचलित नहीं होता वह अवश्य अपनी मंजिल पाता है यह अच्छा विचार है जो दूसरे के लिए गड्ढा खोदता है वह स्वयं उसमें गिरता है जिसे चोट लगती है वही पीर समझ समझता है आता ऑब्झर्वेशन केलं तर तुम्हाला कळेल की जो आणि वह तिन्ही पर्यायामध्ये आहे एकच वेगळा फक्त याच्यामध्ये आपल्याला वेगळा दिसतोय आणि मराठी व्याकरणामध्ये आपण जर संबंध वाचक शिकलो तर जो जी जेजा जो जी जेजाला हिंदी व्याकरणामध्ये काय म्हणतात जो म्हणजे जो सेम सेम आहे ठीक आहे वेगळं काहीच नाही संबंध दाखवला जातो दोन वाक्यांमध्ये पण हि याच्यामध्ये एकच वाक्य दिसते आणि जो कुठं दिसत नाहीये त्यामुळे ऑप्शन कोणता बराबर हे हमारा संबंधवाचक सर्वनाम कौन सा नहीं है तो यह अच्छा विचार है यह संबंधवाचक में नहीं आता ठीक है ऑप्शन कौन सा बराबर है पर्याय दो बराबर आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित में से किस विकल्प में सर्वनाम शब्द त्रुटिपूर्ण है त्रुटिपूर्ण सर्वनाम कौन सा रहेगा उसे अपने मालिक को काम से निकाल दिया उसने अपने मालिक को काम से निकाल दिया तुम तो बहुत व्यस्त हो हमारे से अब यह सब नहीं होता आप लोग बहुत बड़े आदमी हैं कौन सा सर्वनाम शब्द त्रुटिपूर्ण है हुँ? कौन सा ऑप्शन राइट रहेगा सर्वनाम कौन सा गलत लिखा है त्रुटि जिसमें है वही हमें ढूंढना था कौन सा मतलब शुद्ध वाक्य तीन शुद्ध वाक्य है एक अशुद्ध है तो सर्वनाम अशुद्ध लिखा है तो वो कौन सा रहेगा देखिए उसने अपने मालिक को काम से निकाल दिया सही अर्थ समझता है तुम तो बहुत व्यस्त हो सही अर्थ समझता है आप लोग बहुत बड़े आदमी है सही अर्थ समझता है लेकिन हमारे से अब यह सब नहीं होता हमारे से मन तो अपन हमसे मन तो कि मुझसे मन तो हाँ हमसे यह, अब यह काम यह सब नहीं होगा तो हमारे से यह क्या किया है त्रुटि दिया है यहाँ पे क्या दिया है त्रुटि दिया है मतलब गलत लिखा है तो कौन सा ऑप्शन सही है हमारा ऑप्शन थ्री ठीक है आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है अगर आपने ऑब्जर्वेशन किया होगा तो ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन शुद्ध वाक्य में ही पूछा गया है और जो शब्द संग्रह है उसमें से ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन ऐसे ऐसे जीडी को आए हैं, बिकॉज ये सब मैंने जो लिया है ये इसी साल का पीवाई है, है? ठीक निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा रहेगा रमेश आगरे गया था रमेश आगरे गया था अल्पेश सवेरे जल्दी उठता है राघव अपने मामे के मामे के साथ घूमने गया है सीता पटने से आई है अभी आगरे पटने ये क्या है हम्म पटना आगरा ये दोनों निकल गए हमारे पर्याय में से दो बज गए मामे आएगा राघव अपने मामा के साथ घूमने गया है एक ही बच्चा और बच्चा कुचा जो है हमारा सही पर्याय है अल्पेश सवेरे जल्दी उठता है शुद्ध वाक्य कौन सा रहेगा पर्याय दो रहेगा ठीक है आगे का क्वेश्चन देखने के पहले एसएससी जीडी के लिए हमारा एक नया YouTube चैनल हमने ओपन किया है जिसका नाम है टिक्कर मराठी एस एस सी एग्जाम जहाँ पे आप अभी लेक्चर ये मेरा देख रहे हो अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो हमारे लेक्चर यहाँ पे अपलोड होते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे सबसे पहले आपको मिल जाएगा ठीक है और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक शेयर कीजिए आगे का क्वेश्चन हमारा वेरी वेरी पॉपुलर एंड फेवरेट क्वेश्चन गद्यांश मराठी व्याकरण मध्ये उतारा उतारावरचे प्रश्न एक उतारा दिलेला आहे पाच रिकाम्या जागा फक्त आपल्याला भरायच्यात आणि ही सुविधा आहे की एकासाठी चार पर्याय सुद्धा आहेत आपल्याला ओळखण्यासाठी त्यामुळे एवढा सोप्पा उतारा एवढा सोप्पा गद्यांश कुठेच पाहायला भेटणार नाही ठीक आहे सुरू करूया आपण बघा पृथ्वी के उपर वायुमंडल के स्ट्रेटोस्फियर मे ओझोन गॅस ओझोन गॅस मराठीमध्ये हम्म ओझोन गॅस की एक मोठी परत हे धरती के जीवन का रक्षा कवच है जिससे डॅश डॅश से आने वाले हानिकारक डॅश डॅश जाती है आता कुठून काय येतं बरं आपल्याकडे ते रोखण्यासाठी आपण ओझोन गॅस आपल्याला मदत करता रक्षा करता आपली कुठून येत काय ये? हम्म जिससे तारा मंडल से शनिग्रह से चंद्रमासे या सूर्यसे कोणापासून काय ये हानिकारक येतं आपल्याकडे हम्म ओळखा बर कोणता पर्याय या कोणता पर्याय बरोबर असेल हम्म ठीक आहे तर ओझोन थराच काम काय असतं माहितीये डायरेक्ट पडू नये म्हणून आप ते आपल्याला संरक्षण म्हणून संरक्षण कवच वरती आहे तर हे सगळ्यांना आय थिंक माहित असावं पृथ्वी के ऊपर वायुमंडल के स्टेटोस्फिअर में ओझोन गॅस ही एक मोठी परत है। या धरती के जीवन का रक्षा कवच आहे जिससे डॅश डॅश से आणेवाली मग कोणापासून येते तर सूर्यापासून काय येत आहे सूर्यापासून से सूर्यवाली हानिकारक डॅश डॅश रोखली जाती है। आता सूर्यापासून काय येते रे सूर्य आपल्याला काय देत ऊन देत ना तापमान देत ना सूर्यापासून किरणे येतात किरणे आहे का बघा बरं हा रोशनी किरणे तरंगे हवाय क्या आहे का या पे सूर्य की किरणे ठीक आहे जिससे सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणें रोक ली जाती है के ऊपर जहरीली गैसों के बादल बढ़ते जाने के कारण सूर्य की अनावश्यक किरणें बाह्य अंतरिक्ष में वर्तित नहीं हो पाती ठीक है जिसके कारण पृथ्वी का डैश डैश बढ़ता जा रहा है ग्लोबल वार्मिंग क्या बढ़ता जा रहा है पृथ्वी का हम्म पृथ्वी का क्षेत्रफल पृथ्वी का बोझ पृथ्वी का प्रदूषण और पृथ्वी का तापमान क्या बढ़ता जा रहा है हम्म क्या बढ़ता बढ़ता जा जा रहा रहा है है पृथ्वी का तापमान क्यों पृथ्वी का तापमान बढ़ता है जो कुछ जहरीली गैस वगैरह रहते हैं उसका क्या होता है उसका जहरीली गैस के बादल बढ़ते जाने के कारण सूर्य की अनावश्यक किरणें बाह्य अंत बाह्य अंतरिक्ष में वर्धित नहीं हो पाती जिसके कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ता जा रहा है ठीक है ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही है आगे जी इससे छोटे बड़े सभी द्वीप समूहों एवं महाद्वीपों के डैश डैश क्षेत्रों के डूब जाने का खतरा बढ़ गया है महाद्वीपों के क्या आएगा यहाँ पे हम्म मैदानी पहाड़ी रेगिस्तानी और तटीय कौन सा शब्द सही रहेगा आएगा यहाँ पे तटीय चार बराबर देखो पूरा पैराग्राफ अभी तटीय क्षेत्रों के डूब जाने का खतरा बढ़ गया है इसे ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं यही स्थिति रही तो मुंबई जैसे महानगर प्रलय की गोद में समा सकते हैं पृथ्वी बढ़ पृथ्वी पर बढ़ते तापमान के कारण विश्व को डाश डाश को अमृत एवं पोषक जल प्रदान करने वाले ग्लॅशियर या तो लुप्त हो गए या लुप्त होने की ओर बढते जा रहे जाईल इथे शेवटचा शब्द काय येऊ शकतो सभ्यता बिरादरी परिवेश संस्कृती काय येईल सभ्यता येईल आता पूर्ण पॅराग्राफ वाचून बघा बरोबर अर्थपूर्ण वाटतोय का ठीक बगा पैराग्राफ का है अपना पृथ्वी के ऊपर वायुमंडल के स्ट्रेटोस्फियर में ओजोन गैस की एक मोटी परत है यह धरती के जीवन का रक्षा कवच है जिससे सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणें रोक ली जाती है किंतु पृथ्वी के ऊपर जहरीली गैसों के बादल बढ़ते जाने के कारण सूर्य की अनावश्यक किरणें बाह्य अंतरिक्ष में वर्तित नहीं हो पाती जिसके कारण पृथ्वी का तापमान ग्लोबल वार्मिंग बढ़ता जा रहा है इससे छोटे बड़े सभी द्वीप समूह एवं महाद्वीपों के तटीय क्षेत्रों के डूब जाने का खतरा बढ़ गया है इसे ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं यही स्थिति रही तो मुंबई जैसे महानगर प्रलय की गोद में समा सकते हैं पृथ्वी पर बढ़ते तापमान के कारण विश्व सभ्यता को अमृत एवं पोषक जल प्रदान करने वाले ग्लेशियर या तो लुप्त हो गए आहे या लुप्त की ओर बढते जा रहे जाण पॅरेग्राफ झाला म्हणजे हे पाचही शब्द आपण जे निवडलेले आहेत ते अगदी योग्य आहेत तर हे होता आजचं आपलं लेक्चर सेशन आवडलं असेल सेशनला लाईक करून घ्यायचे सेशन कसं वाटतंय मराठी प्लस हिंदी इज इक्वल टू हिंदी व्याकरण आहे आपलं ठीक आहे ऑफलाइन कमेंट मध्ये सगळ्यांनी सांगायचे आणि रोजच्या रोज लेक्चर भेटेल यासाठी या चॅनलला सबस्क्राईब करून घ्यायचे भेटूया उद्या तोपर्यंत टिक्कर मराठी के नए नए वीडियोस देखने के लिए टिक्कर मराठी एस एस सी एग्जाम ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए विश ऑल द बेस्ट जय हिंद